गौरैया एक ऐसा पक्षी है जो हमारी बचपन की यादों से जुड़ा हुआ है। सुबह की पहली किरण के साथ हम गौरैया को अपने घर के आसपास फुदकते हुए देखते थे। दुनिया में इनकी प्रजाति की संख्या फिलहाल लगातार गिर रही है। कई शहरों में अब दिखते भी नहीं है। ये छोटी आकार का पक्षी 5 से 7 साल तक जिंदा रह सकता है। गौरैया एक सामाजिक पक्षी है जो अक्सर झुंड में रहते हैं। गौरैया पक्षी को इंसानों के बीच में रहना बहुत अधिक पसंद रहता है। इस समय का सबसे संकटग्रस्त पक्षी गौरैया चिड़िया ही है, जो काफी तेज गति से विलुप्त हो रही है। क्या आपके घर के आसपास अभी भी गौरैया चिड़िया मौजूद है? हमें कमेंट करके जरूर बताएं।